हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। शुरू करते हैं बाग सीरीज की अगली वीडियो। कहते हैं आगे का हिस्सा। वाह, पौधों की आवाज़ भी आप सुन सकते हैं, हवा से लहला रही। तो देखिए, ये है अनार पौधे हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस बाग की बनाने वाले की जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम है। बहुत ही सुंदर, हर एक पौधे को, हर एक पेड़ को उसके साइज़ के हिसाब से, उसकी सुंदरता के हिसाब से यहाँ पर सजाया गया है, ताकि यहाँ पर जो एक बार इस बाग में आए, अंदर आए, उसका मन लग जाए। पार्क की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। बहुत सुंदर। वीडियो का पता ही नहीं चल रहा कितने टाइम की हो चुकी है। ये दिखाते हैं थोड़ी ऊंचाई से पार्क का नज़ारा। देखिए बहुत बेहतरीन। वाह, कितना विशाल पार्क है, बहुत सुंदर पार्क है। बड़ा होना ज़रूरी नहीं है, सुंदर होना बहुत ज़रूरी है, बहुत मायने रखता है। बहुत ही शानदार। देखिए, देख कर ही मन इतना प्रसन्न हो जाता है, बहुत ज़्यादा। हरियाली तो वैसे ही सभी को अच्छी लगती है, और वो इतनी सुंदर तरीके से सजाई गई हो तो उसका तो कहना है क्या। ये देखिए, बहुत ही अच्छे पेड़ पौधे लगाए गए हैं। जैसे मैंने आनंद लिया यहाँ का मौसम का, ताज़ी हवा का, अच्छे अच्छे पेड़ों का, उम्मीद करता हूँ आपको भी बड़ा मज़ा आया होगा देखकर। तो मिलते हैं इसी बाग की अगली वीडियो में। यहाँ तक आपने वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।